Hey guys, welcome to my channel Live Bio, and today I'm going to complete the further part of the chapter Animal Kingdom. And before moving into the video, I wanted to do a request to you guys. Please subscribe to my channel and comment down below अगर आपको कुछ भी और एक्स्ट्रा नॉलेज चाहिए तो उसके लिए भी आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं. सो लेट्स गेट स्टार्ट. नाउ आफ्टर कॉलेंट्रेटा जो फालम आता है वो है टीनोफोरा. टीनोफोरा से हम कॉलेटा तक पढ़ेंगे. सो द फालम टीनोफोरा इज़ कॉमनली नोन एज कॉम बियरर्स. इनको कॉम बियरर्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि अगर हम इसके पर्टिकुलर नेम को हाफ करें तो उससे पता चलता है टीनस विच इज़ अ ग्रीक वर्ड. तो टीनस का मतलब होता है कॉम्ब एंड फोर्स का मीन्स होता है बियरिंग. ओके, तो दैट्स वाई इट गेट्स इट्स नेम विच इज़ कॉम्ब बियरर. इनको कॉम्ब जेलीज भी कहा जाता है और सी वॉलनट्स भी कहा जाता है. ठीक है, दे आर मेराइन, रेडियली सिमेट्रिकल, डिप्लोब्लास्टिक, दे हैव टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. अब सबसे पहली बात ये है कि हमने इनको कॉम्ब बियरर्स कहा क्यों. ठीक है, मतलब उसके नेम के अलावा भी कोई चीज़ है, मतलब इसके स्ट्रक्चर में कुछ ऐसा हो सकता है कि इनको हम कॉम्ब बियरर्स इसलिए कह रहे हैं. तो देखते हैं, इनकी जो बॉडी है इनकी बॉडी में 8 एक्सटर्नल रोज़ होते हैं. ठीक है, और जो कि किसके बने होते हैं, सीलिएटेड कॉम्ब, जिनको हम सीलिएटेड कॉम्ब प्लेट्स कहते हैं. ठीक है, तो इसकी वजह से इनको हमने कॉम्ब बियरर्स कहा. अब ये जो सीलिया इनकी बॉडी पे प्रेजेंट होती हैं, मतलब इनके जो प्लेट्स हैं उनके ऊपर, ये हेल्प करते हैं लोकोमोशन के लिए. ओके, डाइजेशन जो होता है इनमें वो बोथ इंट्रासेल्युलर एंड एक्स्ट्रा सेल्युलर होता है. तो फर्स्ट डाइजेशन मतलब इंट्रासेल्युलर अगर हम बात करें, एक्स्ट्रा सेल्युलर अगर हम बात करें तो फर्स्ट डाइजेशन एक्स्ट्रा सेल्युलर होता है इनका. वो क्या होता है कि ये वाला पर्टिकुलर डाइजेशन ये कैविटी के अंदर होता है, और सेकंड जो इंट्रा सेल्युलर डाइजेशन है वो फूड वैक्यूल्स के अंदर होता है. ओके, अब इनकी एक स्पेशलाइज्ड फीचर इनके अंदर होता है जो कि किसी अनदर फाइलम में नहीं है, विच इज़ बायोल्यूमिनेसेंस. बायोल्यूमिनेसेंस का मतलब होता है बायो मीन्स लिविंग, ल्यूमिन मीन्स लाइट. ओके, मतलब ऐसा कोई पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म जो कि लाइट एमिट करता है अपनी बॉडी से. ओके, तो इनमें ये पर्टिकुलर प्रॉपर्टी होती है. दे हैव अ प्रॉपर्टी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म टू एमिट लाइट. इट इज़ अ प्रॉपर्टी. ये हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, मीन्स सेक्सेस आर नॉट सेपरेटेड इन देम. रिप्रोड्यूस ओनली बाय सेक्शुअली, मतलब सेक्शुअल मतलब जो इनके अंदर रिप्रोडक्शन होता है वो सेक्शुअली होता है, और कोई भी अनदर वे ऑफ रिप्रोडक्शन नहीं होता है इनके अंदर. फर्टिलाइजेशन इज़ एक्सटर्नल. ठीक है, और डेवलपमेंट जो होता है वो इनडायरेक्ट होता है, मीन्स इनके पास लार्वल स्टेज होगी. ओके, नाउ देयर आर सम एग्जांपल्स ऑफ दिस पर्टिकुलर फाइलम. फर्स्ट इज़ प्लूरोब्रैकिया. प्लूरोब्रैकिया को हम सी गूसबेरी भी कहते हैं. टीनोप्लाना ये एक अनदर, जैसे कि नेम से पता चल रहा है कि टीनोप्लाना टीनोफोरा का एक पर्टिकुलर मेंबर है, तो नेम से आप इंडिकेट कर सकते हैं. अनदर थिंग इज़ हॉर्मीफोरा. हॉर्मीफोरा को हम सी वॉलनट भी कह सकते हैं. नाउ अनदर फाइलम इज़ प्लेटीहेल्मिन्स. तो प्लेटीहेल्मिन्स क्या होते हैं, ये डॉर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी होती है, और इसकी वजह से इनकी बॉडी स्ट्रक्चर की वजह से इनको हमने मतलब इनको नेम दिया गया है फ्लैटवर्म्स. ओके, ये मोस्टली एंडोपेरासाइट्स होते हैं विच इज़ फाउंड इन एनिमल्स एंड ह्यूमन बींग्स ऑल्सो. ठीक है, तो ये सर्वाइव करते हैं होस्ट बॉडी के अंदर. ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, एकॉइलोमेट होते हैं. दे हैव ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एज वेल. Now let's talk about some parasitic nature of this particular flatworm, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा elaborate किया गया है कि ये पैरासाइट्स ज़्यादातर होते हैं क्योंकि ये दूसरों से इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं. तो चलिए उसके बारे में देखते हैं. एक हुक और सकर एक टाइप का स्ट्रक्चर होता है, और कह सकते हैं अडेप्टेशन होते हैं जो कि उनकी बॉडी पे प्रेजेंट होते हैं, जिसके थ्रू ये फीड कर सकते हैं अपने आप को. ओके, हुक जो होता है ये एक एडहेसिव स्ट्रक्चर होता है विच इज़ प्रेजेंट ऑन द पैरासिटिक बॉडी पर्टिकुलर. ठीक है, और फ्लैटवर्म
पैरासिटिक प्लेटफॉर्म, हुक ये एक स्ट्रक्चर होता है। देन सेकेंड इज सकर। सकर जो होता है वो अडहेशन में तो हेल्प करता ही है, एज वेल एज इंजेशन में भी हेल्प करता है इन पैरासिटिक प्लेटफॉर्म्स के, ठीक है। तो अब सम हु डायरेक्टली, और कुछ ऐसे भी पैरासिटिक प्लेटफॉर्म्स होते हैं जो कि डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर लेते हैं न्यूट्रिएंट्स को होस्ट की बॉडी से विदाउट दीज स्ट्रक्चर्स, मतलब बिना किसी हेल्प के इन स्ट्रक्चर के वो डायरेक्टली सक कर लेते हैं। यहाँ पे एक स्पेशलाइज्ड सेल होता है जिसको हम फ्लेम सेल्स कहते हैं, विच हेल्प इन एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन में बहुत ही हेल्प करता है। दे आर हर्मेफ्रोडाइट, सेक्सेस आर नॉट सेपरेटेड, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है, डेवलपमेंट थ्रू मेनी लार्वल स्टेज, मतलब फर्टिलाइजेशन इंटरनल हो रही है, डेवलपमेंट वो क्या कहते हैं इनडायरेक्ट हो रही है क्योंकि लार्वल स्टेज प्रेजेंट है, और कई सारी लार्वल स्टेज इनमें देखी जाती है प्लैटीहेल्मिन्थ्स में। तो यहाँ पे एक पर्टिकुलर कह सकते हैं बहुत ही स्पेशल केस आया कि प्लानेरिया एक पर्टिकुलर हम कह सकते हैं कि ऑर्गेनिज्म है जो कि बहुत ही हाई रीजनरेशन कैपेसिटी पजेस करता है। इसके बारे में तो हमने हर उसमें पढ़ा है, फ्यूजन में हो गया या कोई भी टाइप का रिप्रोडक्शन कैसे करते हैं, तो इसमें हमने पढ़ा है कि रीजनरेशन ये बहुत जल्दी करते हैं। अगर इनकी बॉडी सेगमेंटेड फ्रैगमेंट्स में कट हो गई है तो ये एक पर्टिकुलर अनदर बॉडी बना लेते हैं, पूरे इंडिविजुअल बॉडी बना लेते हैं। तो ये प्लैटीहेल्मिन्थ्स में बात हुई है। अब देर आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ दिस फाइलम विच इज़ फर्स्ट इज़ टाइनिया को हम टेपवॉर्म भी कह सकते हैं, और फैसियोला लिवर फ्लूक होता है जो कि लिवर रॉटिंग के लिए लिवर रॉट का कॉज करता है, ओके इसलिए इसका नेम लिवर फ्लूक पड़ गया। नाउ अनदर फाइलम इज़ एस्कल्मिन्थ्स। नाउ द बॉडी इज़ सर्कुलर इन क्रॉस सेक्शन, इसकी वजह से इसका नेम राउंड वॉर्म पड़ गया। इसकी बॉडी का जो स्ट्रक्चर है वो सर्कुलर है क्रॉस सेक्शन में, ठीक है। नाउ दे में बी फ्री लिविंग। अब ये एक पर्टिकुलर हैबिटेट में नहीं पाए जाते हैं, ये कुछ भी कहीं भी होते हैं, मतलब कहीं भी नहीं, कुछ ऐसे स्पेशलाइज हैं जैसे कि ये फ्री लिविंग भी हो सकते हैं विद द हेल्प ऑफ अनदर ऑर्गेनिज्म, ये रह सकते हैं, एक्वेटिक हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल हो सकते हैं, पैरासिटिक हो सकते हैं, इन प्लांट एंड एनिमल बोथ, ओके। दे हैव ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिब्लोब्लास्टिक होते हैं, स्यूडो कॉइलोमेट होते हैं। ये फर्स्ट केस अभी हमने पढ़ा कि ये स्यूडो कॉइलोमेट हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम इनका जो होता है वो कंप्लीट होता है, मतलब अलग अलग सेपरेट ओपनिंग्स होती हैं, माउथ की अलग, एनस की अलग, ओके। और एलिमेंट्री कैनाल इज़ अ स्ट्रेट ट्यूब विच इज़ एक्सटेंडिंग फ्रॉम माउथ एट द एंड वन टू एनस ऑन द अदर एंड, ओके। तो बहुत ही सेपरेट कह सकते हैं हम इनका ओपनिंग्स होती हैं। इनके पास वेल डेवलप्ड मस्कुलर फेरिंग्स होती है, ओके, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू रिमेंबर इट। सेक्सेस जो होती हैं वो सेपरेट होती हैं। वन थिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड ओवर हियर कि जो एस्कल्मिन्थ्स जो मेंबर होते हैं जितने भी, उनमें जो फीमेल्स होती हैं वो कुछ लेंथ में कह सकते हैं लार्जर होती है और लॉन्गर होती हैं देन मेल, ठीक है। तो ये डिफ्रेंशिएशन हम कर सकते हैं कि अगर जो भी पर्टिकुलर एस्कल्मिन्थ है वो अगर फीमेल होगी तो थोड़ी सी लेंथ में लॉन्गर होगी एज़ कम्पेयर टू मैन, ओके। फर्टिलाइजेशन इनमें इंटरनल होता है, डेवलपमेंट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बोथ हो सकती है। नाउ देयर आर सम एग्जांपल्स ऑफ एस्कल्मिन्थ्स आर एस्कैरिस। एस्कैरिस क्या होता है, ये एक पर्टिकुलर एंडोपेरासाइट है विच इज़ स्मॉल इंटेस्टाइन, जो कोई भी मैन के स्मॉल इंटेस्टाइन में पाया जा सकता है, जो कि चिल्ड्रंस में सबसे ज़्यादा कॉमन होता है एज इन एडल्ट्स देन इन एडल्ट्स। ये एक तरह से कहते हैं ये भी कॉज करता है, ठीक है, ये कोई अच्छा नहीं होता है बॉडी के लिए। नाउ अनदर एग्जांपल इज़ वुचरेरिया विच इज़ द फाइलेरियल वर्म, एंड थर्ड इज़ एंसाइलोस्टोमा विच इज़ हुक वर्म। सो लेट्स मूव इनटू द अनदर फाइलम विच इज़ एनालिडा। ना एनालिडा भी बहुत ही अलग अलग हैबिटेट्स में पाए जाते हैं विच इज़ दे मे बी एक्वेटिक, टेरेस्ट्रियल एज वेल एज समटाइम्स दे आर पैरासिटिक ऑल्सो। तो चलिए हम बात करते हैं कौन से ऐसे मेंबर्स हैं एनालिडा के जो कि मेराइन है। नेरेस इज़ अ मेराइन फॉर्म ऑफ एनालिडा। अर्थवॉर्म इज़ टेरेस्ट्रियल, जैसे कि हम अर्थवॉर्म विच इज़ वेरी कॉमन, एवरीबडी नो अबाउट इट। और हाइड्रोडिनेरिया जो कि फ्रेश वाटर एनालिडा है।
मोस्ट ऑफ द एनालिडा आर फ्री लिविंग, इनको ये ज़्यादातर फ्री लिविंग होते हैं, जैसे कि अभी हमने 3 हैबिटेट्स इनके पढ़े, तो मोस्ट ऑफ द एनालिडा आर फ्री लिविंग। कुछ पैरासिटिक होते हैं, एग्जाम्पल हेरिडिनारिया जो कि मैंने पहले भी दिया है। लीच एक कॉमन एक्टोपैरासाइट है विच इज़ ब्लड सकर, जिसको ब्लड सकर बोला गया है। एंड दे हैव ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, बायलेटरली सिमेट्रिकल, ट्रिप्लोप्लास्टिक भी होते हैं। और ये ऐसे पहले एनिमल्स हैं हु पजेस ट्रू बॉडी सेगमेंटेशन। ओके, दे आर द फर्स्ट वन। ठीक है, मतलब सेगमेंटेशन के बारे में अभी तक हमने नहीं पढ़ा था किसी भी पर्टिकुलर फाइलम में। ये एक ऐसा फाइलम है जिसमें हमने सेगमेंटेशन के बारे में पढ़ा, क्योंकि इनकी बॉडी पे सेगमेंट हैं। So the body can be seen distinctly marked out into segments and these segments are metameres। और इस पर्टिकुलर फिनोमेना को हम कहते हैं सेगमेंटेशन इज मेटामेरिक सेगमेंटेशन। ओके, दे आर कॉलोमेट। ओके, जो नेम एनालिडा है ये इंडिकेट करता है annulus। annulus means little rings। ओके, नाउ longitudinal and circular muscles जो इनके बॉडी पे प्रेजेंट होती हैं, they possess by them which help in locomotion। ओके, तो अब जो भी एक्वेटिक एनालिडा हैं जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा है नेरेस, वो पोजेस करता है लेटरल अपेंडेजेस विच इज़ पैरापोडिया, हेल्प इन स्विमिंग। ओके, इससे पहले हमने एक स्ट्रक्चर पढ़ा था जो कि एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन में हेल्प करता है, वो हमने पढ़ा था फ्लेम सेल जो कि प्लेटीहेल्मिन्थ्स में था। अब एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन में इस पर्टिकुलर फाइलम में भी कोई एक स्ट्रक्चर है जिसका नाम है नेफ्रीडिया, जो कि हेल्प कर रहा है लोकोमोशन में, सॉरी एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन में। नेफ्रीडिया एक स्ट्रक्चर है। ओके, तो ये एनालिडा में है। नाउ अनदर थिंग इज़ दे हैव क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम इनमें प्रेजेंट होता है। नाउ जो इनमें न्यूरल सिस्टम होता है वो किससे बना है? पेयर्ड गैंग्लिया से, और इसका सिंगुलर फॉर्म गैंग्लियन भी कह सकते हैं, विच इज़ कनेक्टेड बाय लेटरल नर्व्स टू अ डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड। ओके, नाउ अगर हम बात करें नेरेस की, ये एक एक्वेटिक फॉर्म है, डायोएशियस होता है, मीन्स मेल एंड फीमेल्स आर प्रेजेंट ऑन डिस्टिंक्ट इंडिविजुअल्स। ओके, अलग अलग प्रेजेंट है। लेकिन अर्थवॉर्म, ओके, अर्थवॉर्म और लीच की अगर हम बात करें तो ये दोनों मोनोइशियस हैं और ये सेक्सुअली ही रिप्रोड्यूस करते हैं। ओके, ये एक एक्सेप्शन कह सकते हैं नेरेस का, सो नोट इट डाउन। नाउ सम एग्जाम्पल ऑफ दिस पर्टिकुलर फाइलम इज़ नेरेस जो कि एक्वेटिक फॉर्म है, जो कि डायोएशियस है। ओके, फेरेटिमा जिसको हम अर्थवॉर्म कह सकते हैं, ये मोनोएशियस है। और हाइड्रोडिनेरिया विच इज़ ब्लड सकिंग लीच, लीच को भी हमने कहा मोनोएशियस होते हैं। सो नेक्स्ट फाइलम इज़ आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा को लार्जेस्ट फाइलम ऑफ एनिमेलिया कहा गया है, विच इंक्लूड्स इंसेक्ट्स। ओके, तो जो 2/3 पार्ट है जितने भी स्पीशीज़ का विच इज़ नेम्ड येट ऑन अर्थ, वो आर्थ्रोपोड्स हैं। समझ लीजिए इनकी कितने परसेंट में इनकी डाइवर्सिटी है। ओके, दे हैव ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, बायलेटरली सिमेट्रिकल, वी आर टॉकिंग अबाउट इंसेक्ट्स। ओके, तो बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिप्लोप्लास्टिक होते हैं, सेगमेंटेड भी होते हैं और कॉलोमेट एनिमल्स होते हैं। ओके, जो बॉडी होती है आर्थ्रोपोड्स की, ये एक तरह से हम कह सकते हैं कवर्ड होती है काइटिनस एक्सोस्केलेटन से। मतलब जैसे हम जानते हैं कि इंसेक्ट्स की बॉडी थोड़ी सी हार्श होती है, उनकी बॉडी के ऊपर एक कवरिंग होती है जो कि काइटिनस एक्सोस्केलेटन की होती है। ठीक है, जो कि इसमें प्रोटेक्शन के लिए हेल्प करता है, ये तो हम जानते ही हैं ना। सेगमेंटेड बोला तो इनकी बॉडी कौन कौन से सेगमेंट्स में डिवाइडेड है? ओके, तो दे बॉडी कंसिस्ट ऑफ हेड, थोरैक्स एंड एब्डोमेन, ये 3 पार्ट्स हैं। ओके, अब इस पर्टिकुलर ये जो फाइलम है ये अपने इसका नेम कैसे पड़ा? आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोज मीन्स जॉइंट, पोडा मीन्स अपेंडेजेस। ओके, जैसे हम जानते हैं इंसेक्ट्स के कई सारे हैंड्स होते हैं, बड़ी अजीब सी स्ट्रक्चर होता है, अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं इसमें। ओके, तो इसकी वजह से इसको ये नाम पड़ा, दैट दे हैव जॉइंटेड अपेंडेजेस, जॉइंटेड अपेंडेजेस होते हैं इनमें। ओके, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स आर गिल्स, गिल्स होते हैं इनमें, बुक गिल्स होते हैं,
बुक लंग्स होते हैं और ट्रैकियल सिस्टम भी कुछ कुछ में प्रेजेंट होता है। ओके, तो इतनी चीज़ें इनमें पर्टिकुलर रेस्पिरेटरी ऑर्गन एज अ प्रेजेंट होती हैं। ओके, नाउ सर्कुलेटरी सिस्टम जो होता है वो ओपन टाइप का होता है। इनमें सेंसरी ऑर्गन्स भी एक स्पेशलाइज्ड चीज़ इनमें होती है जो कि सेंसरी ऑर्गन होता है, जो कि मोस्टली ज़्यादातर इंसेक्ट्स में या ऑर्थ्रोपोड्स में पाए जाते हैं टू सेंस द एनवायरनमेंट, टू सेंस देयर प्रे, और कई सारी चीज़ों को सेंस करने के लिए। ओके, तो ये मेन हेल्प करता है इनको किसी भी अडेप्ट होने में किसी भी एनवायरनमेंट में। सो ये जो सेंसरी ऑर्गन है लाइक एंटेना, आइज़ जो होती है वो कंपाउंड भी हो सकती है, सिंपल भी हो सकती है। स्टेटोसिस्ट या हम इसको बैलेंस ऑर्गन भी प्रेजेंट कह सकते हैं कि इनमें प्रेजेंट होता है। बैलेंस ऑर्गन इसलिए कहा क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन जो भी चेंज इनकी हो रहा है पोजीशन ऑफ एनिमल टू इट्स ब्रेन तक पहुंचाता है। जो भी इनके एनवायरनमेंट में चेंजेस हो रहे हैं, कुछ भी है, जो इन्फॉर्मेशन पर्टिकुलर होती है कि इनके बाहर हो क्या रहा है, वो इन्फॉर्मेशन ये एनिमल ब्रेन को ये पर्टिकुलर एनिमल जो है इसका यूज़ करके ब्रेन तक जाता है वो इन्फॉर्मेशन, और हेल्प करता है कि मेंटेन कर सके बैलेंस एनिमल का। ओके, थ्रू द एनवायरनमेंट। तो ये इसलिए इसको बैलेंस ऑर्गन बोला गया है। स्टेटोसिस्ट भी बोल सकते हैं। एक्सक्रीशन जो इनमें होता है प्लेस थ्रू मैलिगियन ट्यूब्यूल्स, ये मोस्टली डायोशियस होते हैं, मीन सेक्सेस डिस्टिंक्ट होते हैं। इनमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है यूजुअली। दे आर मोस्टली ओवीपेरस यहाँ पे क्यों बोला गया, दे ले एग्स। ओके, डेवलपमेंट मे बी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कुछ भी हो सकती है। सम एग्जाम्पल ऑफ इट इज़, अगर हम इकोनॉमिकली इम्पॉर्टेंट इंसेक्ट की बात करें तो वो एक होता है एपिस हनी बी को कहते हैं, ठीक है। बॉम्बिक्स सिल्क वर्म को कहते हैं। लैसिफर लैग इंसेक्ट होता है। अगर हम कुछ वेक्टर ऑर्थ्रोपोड की बात करें तो नेम ऑफ दैट पर्टिकुलर वेक्टर ऑर्थ्रोपोड इज एनोफिलीज, क्यूलेक्स एंड एडीज विच इज़ अ मॉस्किटो। ओके, ग्रेगेरियस पेस्ट की बात करें तो एक पर्टिकुलर आर्थ्रोपोडा होता है लोकस्टा, जिसको हम लोकस्ट भी कहते हैं। और एक सबसे फेमस एग्जाम्पल है विच इज़ लिविंग फॉसिल आर्थ्रोपोड में ही पाया जाता है, तो वो नेम है लैम्यूलस विच इज़ किंग क्रैब। ओके, नाउ अनदर फाइलम इज़ मोलस्का। इनको सेकेंड लार्जेस्ट एनिमल फाइलम बोला गया है। मोलस्कास जो होते हैं ये टेरेस्ट्रियल होते हैं, एक्वेटिक होते हैं, ठीक है। ये दो इनमें हैबिटेट बताए गए हैं। दे हैव ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ओके, एंड दे आर ट्रिब्लोब्लास्टिक और कॉलोमेट एनिमल्स होते हैं। अब इससे पहले हमने देखा कि आर्थ्रोपोड जो है किसी चीज़ से कवर्ड हैं, जिसको हमने बोला था कि काइटिनस एक्सोस्केलेटन से कवर्ड है। अब इनकी बॉडी भी किसी चीज़ से कवर्ड है जो कि है कैल्केरियस शेल। ओके, मोलस्क की बॉडी भी कवर्ड है जो कि अनसेगमेंटेड है, अलग अलग। ओके, हेड, मस्कुलर, फूट एंड वाइसरल हम्प। ओके, तो ये अलग अलग सेगमेंट्स हैं। अब सॉफ्ट और स्पॉन्जी लेयर जो होती है स्किन की, वो एक मैंटल फॉर्म कर रही है, ओके, ओवर द वाइसरल हम्प। अब हम जानते हैं कि हेड तो जानते हैं, नॉर्मल से सब लोग जानते हैं। मस्कुलर फूट से आपको समझ में आ रहा है क्या है। वाइसरल हम्प क्या है। वाइसरल हम्प जो है वो कंटेन करता है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को एंड सम वाइसरल ऑर्गन्स। फूट तो हम जानते हैं ये एक मस्कुलर पार्ट है बॉडी का विच इज़ चीफली अ लोकोमोटरी ऑर्गन। ओके, अब मैंटल जो होता है ये एक सॉफ्ट और स्पॉन्जी लेयर होती है स्किन की, विच जो कि फॉर्म होती है एक थिन और डेलिकेट कवरिंग बनाती है वाइसरल हम्प पे, और वाइसरल हम्प को कह सकते हैं पैलियल कॉम्प्लेक्स भी कह सकते हैं, जिसको हम मैंटल कहते हैं, ठीक है। मैंटल एक तरह से मोलस्क का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है विच इज़ वेरी कॉमन एग्जाम्पल और फीचर ऑफ इट। नाउ एक स्पेस प्रेजेंट होता है हम्प और मैंटल के बीच, जिसको हम मैंटल कैविटी कहते हैं, जिसमें कि एक फेदर लाइक गिल्स प्रेजेंट होती हैं। फेदर लाइक गिल्स जानते होंगे आप।
दे हैव रेस्पिरेटरी एंड एक्सक्रीटरी फंक्शंस। ओके, ये दोनों भी फंक्शन भाई गिल्स हैं तो रेस्पिरेशन तो करेंगे ही और एक्सक्रीटरी फंक्शन भी ये परफॉर्म करते हैं। ओके, अब जो एंटीरियर हेड रीजन है इनमें क्या प्रेजेंट होता है, सेंसरी टेंटिकल्स प्रेजेंट होते हैं। टेंटिकल्स आप जानते हैं, सेंसरी मतलब सेंस करने के लिए एनवायरनमेंट को या किसी भी चीज़ को सेंस करने के लिए इनके अंदर ये चीज़ होती है। माउथ जो है इनका वो क्या कंटेन करता है, फाइल लाइक रास्पिंग ऑर्गन। ओके, इनके माउथ में एक फाइल लाइक रास्पिंग ऑर्गन होता है जो कि फीडिंग के लिए हेल्प करता है। उस पर्टिकुलर ऑर्गन को हम रेड्यूला कहते हैं। ये यूजुअली डायोएशियस होते हैं, मतलब सेक्सेस आर सेपरेट और सेक्सेस आर सेपरेट, और ये ओवीपेरस होते हैं, मीन्स दे ले एग्स विद इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, मतलब लार्वल स्टेज होती है। नाउ देयर आर सम एग्जांपल्स ऑफ दिस पर्टिकुलर फाइलम। फर्स्ट इज़ पाइला। पाइला मीन्स, पाइला को हम एप्पल स्नेल भी कह सकते हैं। पिंक टाडा जिसको पियर ऑयस्टर भी कह सकते हैं। सेपिया जिसको हम कटल फिश भी कह सकते हैं। लॉलीगो जिसको हम स्क्विड भी कह सकते हैं। ऑक्टोपस जिसको हम डेविल फिश भी कह सकते हैं। एप्लाइशिया जिसको हम सी हेयर भी कह सकते हैं। डेंटालियम जिसको हम टस्क शेल भी कह सकते हैं। एंड काइटोप्लूरा जिसको हम काइटोन भी कह सकते हैं। ओके, नाउ अनदर फाइलम इज़ इकाइनोडोमेटा। ये एनिमल्स जो होते हैं इनके पास एंडोस्केलेटन होता है कैल्केरियस ऑसिकल्स का। एंडोस्केलेटन मीन्स इंटरनल बोन, ठीक है, और जो कि किससे मिलके बनी इंटरनल बोन, एंडोस्केलेटन मतलब इंटरनल स्केलेटन और कैल्केरियस ऑसिकल्स मतलब स्मॉल बोन्स की बनी हुई है ये पर्टिकुलर एंडोस्केलेटन। ओके, नाउ इस नेम का इकाइनोडोमेटा का मतलब क्या होता है, मीन्स स्पाइनी, ओके, और स्ट्रिकी स्किन्ड। इकाइनोस मीन्स स्पाइनी और डर्मा मीन्स स्किन। Now let's talk about it. All Echinodermata are marine. इनके पास जो ऑर्गेनाइजेशन होता है वो ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। अब यहाँ पे एक तरह से हम कह सकते हैं अल्टरनेट वाइज ये शो करते हैं सिमेट्री, ठीक है। जो अडल्ट इकाइनोडर्म्स होते हैं वो रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं, लेकिन जो लार्वल इकाइनोडर्म्स होते हैं वो बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं। ये ट्रिब्लोब्लास्टिक होते हैं, ओके, और कॉइलोमेट एनिमल्स होते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम इज़ कंप्लीट विद माउथ एंड एनस सेपरेट फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। नाउ जो सबसे ज़्यादा डिस्टिंक्ट फीचर होता है इकाइनोडर्म्स का इज़ द प्रेजेंस ऑफ वाटर वैस्कुलर सिस्टम, जो कि लोकोमोशन में तो हेल्प करता ही है, कैप्चरिंग द फूड, ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड एंड रेस्पिरेशन में भी हेल्प करता है। ओके, अब एक एक्सक्रीटरी सिस्टम भी इनमें एब्सेंट होता है। एक्सक्रीटरी सिस्टम एब्सेंट होता है तो ये एक्सक्रीशन करते कैसे हैं, जितना भी एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता है ये डिफ्यूज़ आउट कर देते हैं बॉडी टिश्यूज़ से, ओके, कॉलोमिक फ्लूइड जो होता है उसके अंदर, ठीक है, वहाँ से वो फाइनली एलिमिनेट आउट हो जाता है। सेक्सेस आर सेपरेट, रिप्रोडक्शन इनमें सेक्सुअली होता है, फर्टिलाइजेशन यूजुअली एक्सटर्नल होता है, डेवलपमेंट जो होता है इनमें वो इनडायरेक्ट होता है, ओके, विथ फ्री लिविंग लार्वा, ठीक है। इनडायरेक्ट बोल रहे हैं तो मतलब समझ लीजिए लार्वल स्टेज होगी। नाउ देयर आर सम एग्जांपल ऑफ इकाइनोडोमेटा। फर्स्ट इज़ एस्टेरियास जिसको हम स्टारफिश कहते हैं। इकाइनस जिसको हम सी अर्चिन भी कह सकते हैं। एंटिडॉन जिसको हम सी लिली कह सकते हैं। क्यूक्यूमेरिया जिसको सी क्यूक्यूम्बर भी कह सकते हैं, नेम इंडिकेट कर रहा है। ओफ्यूरा जिसको हम ब्रिटल स्टार भी कह सकते हैं। ओके, नाउ अनदर फाइलम इज़ हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा को पहले कंसिडर किया गया था एज अ सब फाइलम अंडर दी फाइलम कॉर्डेटा। ये फाइलम कॉर्डेटा का सब फाइलम था, ओके, लेकिन अब इसको एक सेपरेट फाइलम में पुटअप कर दिया गया है जिस पर्टिकुलर फाइलम को हम नॉन कॉर्डेटा कहते हैं। और ये जो फाइलम है ये बहुत ही स्मॉल ग्रुप्स ऑफ वॉर्म लाइक मैराइन और एनिमल्स से मिलके बना है, जिनका जो ऑर्गन सिस्टम लेवल मतलब जो कि शो करते हैं ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिब्लोब्लास्टिक होते हैं और कॉलोमेट एनिमल्स होते हैं। ओके, इनकी बॉडी जो होती है वो सिलेंड्रिकल होती है, विच इज़ कंपोज्ड ऑफ एंटीरियर प्रोबोसिस फर्स्ट, अ कॉलर सेकेंड एंड अ लॉन्ग ट्रंक, ओके, जिसको हम कह सकते हैं सेगमेंट्स प्रेजेंट हैं। अब इनमें जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो ओपन टाइप होता है, रेस्पिरेशन भी होता है,
तो ये रेस्पिरेशन कैसे करते हैं, गिल्स के थ्रू करते हैं। ओके, नाउ एक्सक्रीटरी ऑर्गन इज प्रोबोसिस ग्लैंड। एक्सक्रीटरी ऑर्गन ये इनका प्रोबोसिस ग्लैंड होता है। सेक्सेस जो होते हैं इनमें सेपरेट होते हैं। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है एंड डेवलपमेंट इज इनडायरेक्ट, मतलब लार्वल स्टेज है। नाउ सम एग्जाम्पल, फर्स्ट इज बैलोनोग्लॉसस, सेकेंड इज सैकोग्लॉसस। नाउ अनदर फाइलम इज कॉर्डेटा। अब ये इसमें इस पर्टिकुलर फाइलम में क्या होता है, अब इस पर्टिकुलर कॉर्डेटा को कैरेक्टराइज़ किया जाता है इन, मतलब कुछ ऐसे फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिसके बेसिस पे इनको डिवाइड किया गया है। ठीक है, और वो क्या होते हैं कि अगर कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं या एनिमल्स हैं जिनमें नोटोकॉर्ड, डोर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड और पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स प्रेजेंट हैं, तो दे कम्स अंडर दिस पर्टिकुलर फाइलम। ओके, अभी मैं इन सब के बारे में बताऊंगी, जो जो मैंने नेम लिए हैं, जो कि कैरेक्टर्स अभी मैंने बताए हैं उनके बारे में मैं बताऊंगी। इससे पहले ये जान लीजिए कि ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, कॉलोमेट एनिमल्स होते हैं, हैविंग ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। ओके, नाउ अब पर्टिकुलर नोटोकॉर्ड क्या होता है। नोटोकॉर्ड एक तरह से हम कह सकते हैं इलास्टिक, ओके, सॉलिड, अनशीथ्ड रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है ऑफ वैक्यूलेटेड टर्जिड सेल्स। ओके, जो कि प्रेजेंट होता है थ्रू आउट दी लाइफ। ओके, और सिर्फ जब एम्ब्रियोनिक अर्ली स्टेज होती है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट की, तब ये पजेस होता है। ये लोकेट कहाँ होता है, मतलब इट इज़ लोकेटेड बिटवीन द नर्व कॉर्ड एंड डाइजेस्टिव ट्यूब। ओके, इसके बीच में प्रेजेंट होता है ये। ओके, ये जब एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट हो रहा होता है ये तब बनता है। ठीक है, और एक तरह से कह सकते हैं कि ये नोटोकॉर्ड जो होता है ये फॉर्म कहाँ पे होता है, डोर्सल, मतलब या कह सकते हैं अपर साइड ऑफ द बॉडी ऑफ एम्ब्रियो में ही फॉर्म हो जाता है, और ये एक तरह से कह सकते हैं प्रिमिटिव एक्सेस डिफाइन करता है। ओके, इट सर्व्स एज एन इंटरनल स्केलेटन, जिसको हम एंडोस्केलेटन भी कहते हैं, और ये एक तरह से बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करता है। ओके, इट इज़ नॉट, ये हर एनिमल्स में नहीं प्रेजेंट होता है। एनिमल्स जिनमें ये नोटोकॉर्ड होते हैं उनको हम कॉर्डेट्स कहते हैं, एंड दोज एनिमल्स विच डू नॉट हैव दिस स्ट्रक्चर इनको हम नॉन कॉर्डेट्स कहते हैं। ओके, नॉन कॉर्डेट्स अभी तक हमने जितने पढ़े वो सारे नॉन कॉर्डेट्स थे, लेकिन हेमी कॉर्डेट जिससे पहले का फाइलम है उसको हमने हाफ कॉर्डेट कहा था। ओके, कुछ तो है ना, तो वो नॉन कॉर्डेट्स नहीं कहलाएंगे। ओके, नाउ एक और यहाँ पे स्टोरी है कि जितने भी कॉर्डेट्स हैं उनमें से कुछ कॉर्डेट्स जिनमें मतलब सब में नोटोकॉर्ड प्रेजेंट है, लेकिन कुछ कॉर्डेट्स ऐसे हैं जिनमें नोटोकॉर्ड को रिप्लेस कर दिया गया है वर्टेब्रल कॉलम से। ओके, और उन कॉर्डेट्स को बोला गया है वर्टेब्रेट्स। कुछ ऐसे कॉर्डेट्स हैं, ओके, सारे नहीं। तो इसलिए बोला जाता है कि जितने भी कॉर्डेट्स हैं वो वर्टेब्रेट्स नहीं है, लेकिन जितने भी वर्टेब्रेट्स हैं वो कॉर्डेट्स हैं। अब हमने नोटोकॉर्ड के बारे में तो समझ लिया कि ये मेन एक तरह से फीचर कह सकते हैं या कैरेक्टर कह सकते हैं इस पर्टिकुलर फाइलम का, जो कि एक बेस है और सपोर्ट सिस्टम है इस पर्टिकुलर फाइलम का। इसी के बेसिस पे हम पूरा फाइलम और इसकी क्लासेस पढ़ेंगे। ओके, अब हम कंपैरिजन देखते हैं कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स के बीच का। तो कॉर्डेट्स में नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है और नॉन कॉर्डेट्स में नोटोकॉर्ड एब्सेंट होता है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम डोर्सल, हॉलो और सिंगल प्रेजेंट होती है कॉर्डेट्स में, और नॉन कॉर्डेट्स में सेंट्रल नर्वस सिस्टम इज़ वेंट्रल, सॉलिड एंड डबल। ओके, फेरिंग्स परफोरेटेड बाय गिल स्लिट्स, ये कॉर्डेट्स में होता है। गिल स्लिट्स एब्सेंट होती है नॉन कॉर्डेट्स में। हार्ट इज़ वेंट्रल इन कॉर्डेट्स एंड हार्ट इज़ डोर्सल, अगर प्रेजेंट है तो डोर्सल होगा नॉन कॉर्डेट्स में। अ पोस्ट एनल पार्ट which is tail is present in chordates, or post anal part tail is absent in non chordates. Okay, now अब ये जो particular phylum है which is chordata is divided into 3 sub phylums, मतलब phylum के भी part यहाँ पे हैं, सब phylum जिनको हमने बोला है। तो वो तीनों सब phylum के नेम है। फर्स्ट इज़ यूरोकॉर्डेटा, सेकेंड इज़ ट्यूनिकाटा, यूरोकॉर्डेटा को हम ट्यूनिकाटा भी कह सकते हैं। सेकेंड सब फाइलम इज़ सिफेलोकॉर्डेटा
एंड दी थर्ड इज़ वर्टेब्रेटा। वर्टेब्रेट हमने पहले पढ़ा था, कुछ ऐसे हैं जिनमें नोटोकॉर्ड है लेकिन नोटोकॉर्ड को रिप्लेस कर दिया गया है वर्टेब्रल कॉलम से, तो उनको अब जितने भी वर्टेब्रेट्स आएंगे वो इस पर्टिकुलर सब फाइलम में आएंगे। ओके, नाउ लेट्स टॉक अबाउट द फर्स्ट सब फाइलम विच इज़ यूरोकॉर्डेटा। यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा को हम नॉन वर्टेब्रेट कॉर्डेट्स भी कह सकते हैं या प्रोटोकॉर्डेट्स भी कह सकते हैं। ओके, they are exclusively marine and in यूरोकॉर्डेटा में क्या होता है, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है सिर्फ लार्वल टेल में। ओके, उनकी जो लार्वल मतलब लार्वल स्टेज की जो पर्टिकुलर टेल होती है उसमें सिर्फ नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है। वाइल इन सिफेलोकॉर्डेटा इट एक्सटेंड्स फ्रॉम हेड टू टेल रीजन, मतलब हेड से लेकर टेल तक की रीजन तक इनका नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है एंड इज़ परसिस्टेंट थ्रू आउट देयर लाइफ, और ये इनकी पूरी लाइफ टाइम तक रहता है। Now there are some example of Urochordata which is Acidia and Salpa. Doliolum. There are 3 examples of Urochordata: Acidia, Salpa and Doliolum. Okay, और Cephalochordata के example हैं Branchiostoma, जिसको हम Amphisus भी कहते हैं और Lancelet भी कहते हैं। Okay, the member of subphylum वर्टेब्रेटा पजेस नोटोकॉर्ड। इनमें नोटोकॉर्ड होता है जब इनकी एम्ब्रियोनिक पीरियड चल रहा होता है तब होता है इनमें नोटोकॉर्ड। ओके, नोटोकॉर्ड को इनमें रिप्लेस कर दिया जाता है कार्टिलेजिनस या बोनी वर्टेब्रल कॉलम से इन दी एडल्ट्स आई कुड से, जिसकी वजह से जितने भी वर्टेब्रेट्स हैं वो कॉर्डेट्स तो होते हैं बट जितने भी कॉर्डेट्स हैं वो वर्टेब्रेट्स नहीं होते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको पहले बताया है। बिसाइड्स द बेसिक कॉर्डेट कैरेक्टर, वर्टेब्रेट्स के पास और भी कैरेक्टर्स हैं विच इज़ वर्टेब्रेट हैव अ वेंट्रल मस्कुलर हार्ट विथ 2, 3 या 4 चैम्बर्स होते हैं, हो सकते हैं कोई भी, कितने भी चैम्बर्स हो सकते हैं, मतलब 2, 3 या 4। किडनी प्रेजेंट होती है फॉर एक्सक्रीशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन एंड अ पेयर्ड appendages also present there which may be fine or limbs. Now this particular subphylum vertebrate is further divided into some classes. Now जब वर्टेब्रेटा की हमने डिवीजन किया तो फर्स्ट इज़ एग्नाथा, जिनमें कि जॉज नहीं थे। हाँ, जितने भी वर्टेब्रेट्स हैं जिनमें जॉज नहीं है उनको एग्नाथा में रखा। एंड अनदर वन इज़ नैथोस्टोमा, जिनमें जो वर्टेब्रेट्स जॉ बेयर करते हैं उनको हमने नैथोस्टोमा में रखा। ओके, now we have divided these vertebrates into on the basis of jaws into agnatha and gnathostoma. Now further agnatha is further classified into 2 classes. First is ostracodermy and second is cyclostoma, and gnathostoma is further divided into 2 super classes which is Pisces and Tetrapoda. Pisces those who bear fines and Tetrapoda who bear limbs. Okay, जिस कैरेक्टर के बारे में अभी हमने पढ़ा था। नाउ अब ये पर्टिकुलर Pisces जो है फर्दर क्लासेस में डिवाइड हुआ। तो इसके बाद Pisces की कौन कौन से क्लासेस थे, 2 क्लासेस थे। फर्स्ट क्लास इज़ कॉन्ड्रिक थाइस एंड द सेकेंड क्लास इज़ ऑस्टिक थाइस। ओके, नाउ Tetrapoda is further divided into classes. तो फर्स्ट क्लास इज़ एम्फीबिया, सेकेंड इज़ रेप्टिलिया, थर्ड इज़ एवीज एंड द फोर्थ इज़ मैमल। नाउ लेट्स टॉक अबाउट इट वन बाय वन विदाउट एनी कन्फ्यूजन। नाउ सबसे पहले हम बात करते हैं अग्नाथा की। अग्नाथा में क्या होता है, ये सबसे मोस्ट प्रिमिटिव वर्टेब्रेट्स कहलाए जाते हैं। ये सबसे ज़्यादा प्रिमिटिव हैं और इनके माउथ में जॉज नहीं होते, दे डोंट पजेस जॉज। ओके, तो इसकी वजह से इसका नाम अग्नाथा पड़ा। नोटोकॉर्ड परसिस्ट थ्रू आउट देयर लाइफ। ओके, it's an exception. Okay, they don't have exoskeleton and a paired appendages. They have single nostril. They are cold blooded. Okay, now let's talk about its class. इसकी जो क्लास है साइक्लोस्टोमा, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो जितने भी लिविंग मेंबर्स हैं इस पर्टिकुलर क्लास के, वो एक्टोपैरासाइट्स हैं, कुछ ऑन सम फिशेस। ओके, they have elongated body which bears 6 to 15 pairs of gill slits. Gill slits present होती हैं जो कि respiration में help करती हैं, आप जानते हैं। Cyclostomes have a sucking and circular mouth. Okay, sucking मतलब blood को suck करने के लिए एक structure होता है, तो वो present होता है इनमें, और circular mouth होता है without jaws, जैसे कि अग्नाथा में है तो jaws नहीं present है। Okay, their body is devoid of scales and paired fines.
नाउ क्रेनियम और वर्टेब्रल कॉलम जो है इनमें वो कार्टिलेजिनस होती है. ओके, सर्कुलेशन इज़ क्लोज टाइप और साइक्लोस्टोमा जो होते हैं वो मेराइन होते हैं बट माइग्रेट फॉर यू नो spawning to fish water. Okay, after spawning within a few days they die. Okay, और इनके पास स्टमक नहीं होता है, एब्सेंट होता है स्टमक इनमें. मेटामॉर्फोसिस के बाद इनका जो लार्वा होता है वो वापस ओशियन में आ जाता है. दिस इज़ वेरी important point. Example of cyclostoma are petromyzon, which is also known as lamprey, and myxine, which is also known as hagfish. साइक्लोस्टोमा को मोस्टली पैरासाइट्स कहा गया है ऑन सम फिशेस. जैसे कि अभी हमने एक एग्जांपल पढ़ा लैम्प्रे क्या करता है, ये अटैच हो जाता है, अपने आप को अटैच कर देता है कुछ फिशेस पे और उनका ब्लड सक कर लेता है उनसे. और कुछ ऐसे जगहें हैं इन सम प्लेसेस दे अफेक्ट द फिश प्रोडक्शन. ओके, तो एग्जांपल तो मैंने दे दिया लैम्प्रे. अगर नेम बोला गया कि लैम्प्रे का नेम बताइए तो पेट्रोमाइजॉन. नाउ लेट्स टॉक अबाउट नाथोस्टोमा. नाथोस्टोमा क्या होते हैं, जो कि जॉज बियर नहीं करते हैं, ऐसे वर्टेब्रेट्स होते हैं. इनमें एडवांस्ड वर्टेब्रेट्स होते हैं. माउथ के पास माउथ में इनके जॉज होते हैं. दैट्स वाई इट इज़ दे आर नोन एज नाथोस्टोमा. पेयर्ड फाइन्स एंड लिम्स आर प्रेजेंट. दे हैव पेयर्ड नॉस्ट्रल्स, जैसे उसमें नॉस्ट्रल सिंगल थी. दे आर बोथ कोल्ड ब्लडेड एज वेल एज वार्म ब्लडेड. नाथोस्टोमा को डिवाइड किया गया है सुपर क्लासेस में, एज वी नो, पाइसेस एंड टेट्रापोडा. नाउ फर्स्ट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट पाइसेस. व्हाट आर दे? इसमें क्या होता है, ट्रू फिशेस आती हैं. पाइसेस में ट्रू फिशेस आती हैं. ये जितनी भी फिशेस होती हैं एक्वेटिक होती हैं, एज वी नो. पेयर्ड एंड अनपेयर्ड फाइन्स आर प्रेजेंट इन देम. रेस्पिरेशन अकर टिपिकली बाय गिल्स, दैट वी नो कि गिल्स के थ्रू फिशेस रेस्पायर करती हैं. ईच आई हैज़ अ वेल डेवलप्ड निक्शिएटिंग मेम्ब्रेन. आईलिड्स आर एब्सेंट. आईलिड्स फिशेस में नहीं होती हैं, ये तो बहुत ही कॉमन चीज़ है. अब इनमें हार्ट जो होता है वो 2 चैम्बर्ड होता है. नाउ दिस particular super class is further divided into 2 classes. First is chondrichthyes and osteichthyes. Now let's talk about chondrichthyes first. They are marine animals with streamlined body and have cartilaginous exoskeleton. Okay, मतलब इनका जो एक्सोस्केलेटन है वो कार्टिलेज का बना हुआ है. नोटोकॉर्ड इज़ persistent throughout their life. Their jaws are very powerful. Mouth is located ventrally. Teeth are modified placoid scales which are backwardly directed. Gill slits जो इनकी होती है वो separate होती है and without operculum. मतलब operculum का मतलब होता है gill cover. Okay, their skin is tough which contain a minute placoid scales. जैसे कि अभी मैंने बताया कि placoid scales मतलब teeth जो होते हैं वो मॉडिफाइड होते हैं. मतलब हम उनको टीथ नहीं कहेंगे, इनको हम प्लेकॉइड स्केल्स कहेंगे क्योंकि वो मॉडिफाइड फॉर्म है इनकी टीथ का, जो कि बैकवर्डली डायरेक्टेड है, मतलब पीछे की तरफ है. इनका पोजीशन जो है ये पीछे की तरफ है. And these animals are predaceous due to the absence of air bladder. They have to swim constantly to avoid sinking. Okay, हार्ट इज़ 2 चैम्बर्ड इन देम. जैसे कि हमने पाइसेस में पढ़ा कि पाइसेस के अंडर में जितने भी आते हैं वो उनके 2 चैम्बर्ड हार्ट होते हैं. इनमें एयर ब्लैडर नहीं होता है जिसकी वजह से इनको कॉन्स्टेंटली स्विम करना पड़ता है टू अवॉइड सिंकिंग. नाउ अब 2 चैम्बर्ड हैं तो 1 ऑरिकल होगा एंड 1 वेंट्रिकल होगा. कुछ इनमें से होते हैं जिनके पास इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं. एग्जाम्पल टॉर्पीडो एंड सम पजेस पॉइजन स्टिंग. कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि पॉइजन स्टिंग पजेस करते हैं. एग्जाम्पल ट्राइगॉन. दे आर कोल्ड ब्लडेड. ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं. एग्जाम्पल जैसे कि कोल्ड ब्लडेड बोला हमने तो इसको हम कैसे कह सकते हैं, नीम. पोइकिलोथर्मस. ओके, पोइकिलोथर्मस एनिमल्स होते हैं. दे लैक द कैपेसिटी टू रेगुलेट देयर बॉडी टेम्परेचर. Now sexes are separate in them. Male pelvic fins bear claspers. They have internal fertilization. ये तो हम जानते नहीं, मतलब internal fertilization इनमें होता है.
Many of them are viviparous, मतलब they don't lay eggs. Okay, कई सारे ऐसे होते हैं conjunctives में members जो कि viviparous होते हैं. Now there are some examples of conjunctives which are Scoliodon, जिसको हम dogfish भी कह सकते हैं. Second is Pristis, जिसको हम sawfish भी कह सकते हैं. Third is Carcharodon, which is also known as great white shark. Trigon, stingray. Okay, now another class is Osteichthyes. Now it includes both marine and freshwater fishes with streamlined body. Exoskeleton इनका जो है वो bone से बना हुआ है. Sorry, endoskeleton is made up of bone. Now their mouth is mostly terminal. As we know, notochord is replaced by distinct vertebra. Teeth are also प्रेजेंट इन जॉज. जैसे कि हमने इससे पहले कॉन्ट्रैक्टाइज में पढ़ा कि ओपरक्यूलम नहीं होता है, मतलब गिल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए कवर होता है, वो ओपरक्यूलम होता है जो कि कॉन्ट्रैक्टाइज की जो कॉन्ट्रैक्टाइज कैरी करते हैं जो गिल्स उसमें नहीं होता है. बट इन दिस ऑस्टिक्टाइज इनमें ओपरक्यूलम होता है. दे हैव 4 pairs of gills which are covered by an operculum on each side. दोनों साइड ओपरक्यूलम से कवर्ड होता है. नाउ देयर स्किन इज़ कवर्ड विथ साइक्लॉइड और टीनॉइड स्केल्स. ओके, एयर ब्लैडर इसमें प्रेजेंट होता है, जैसे कि कॉन्ट्रैक्टाइज में एब्सेंट था एयर ब्लैडर, जिसकी वजह से इसको कॉन्स्टेंटली स्विम करना पड़ता था टू अवॉइड सिंकिंग. तो इनमें एयर ब्लैडर प्रेजेंट है विच रेगुलेट बायोएंसी. Here heart is 2 chambered, same, 1 auricle and 1 ventricle. They are cold blooded, ये भी cold blooded होते हैं. इनमें भी sexes separate होते हैं. Fertilization usually external होती है, जैसे कि हमने पहले पढ़ा उसमें internal थी, यहाँ पे external है. They are mostly oviparous, मतलब वो viviparous थे, ये oviparous हैं. And development direct होती है, larval stage इनमें नहीं होती है. Now some example of osteichthyes. फर्स्ट इज़ एक्सोकोइटस, और एक्सोकोइटस मेराइन फॉर्म है ऑस्टिक्टाइज का, जिसको हम फ्लाइंग फिश भी कह सकते हैं. सेकेंड इज़ हिपोकैम्पस, हिपोकैम्पस को हम सी हॉर्स भी कह सकते हैं. थर्ड इज़ लैबियो, लैबियो को हम रोहू भी कह सकते हैं विच इज़ फ्रेश वाटर फिश. थर्ड इज़ कैटला, काटला भी कह सकते हैं. क्लैरियास को हम मैगर भी कह सकते हैं. नाउ बेटा, बेटा को फाइटिंग फिश भी कह सकते हैं विच इज़ एक्वेरियम, मतलब एक्वेरियम में रखने वाली फिशेस होती है ये. और थर्ड इज़ टेरोफाइलम, टेरोफाइलम को हम एंजल फिश भी कह सकते हैं. ओके, नाउ लेट्स मूव इनटू द अनदर सुपर क्लास विच इज़ टेट्रापोडा हु बेयर लिम्स. दे possess 2 pairs of limbs. Skin is adapted to withstand exposure to air. एंड दे हैव लंग्स फॉर एरियल रेस्पिरेशन, ये हम जानते हैं. जैसे कि पाइसेस में जितनी भी हमने पढ़े वो सब फिशेस आ रही थी, अब टेट्रापोडा की बात आई, यहाँ पे लंग्स आ गए. ओके, अब देयर सेंसरी ऑर्गन्स आर अडेप्टेड फॉर रिसेप्शन इन एयर. ठीक है, जैसे कि विजन, हियरिंग, स्मेलिंग, तो इनके सेंसरी ऑर्गन्स बहुत ही वेल अडेप्टेड हैं. नाउ टेट्रापोडा इज़ डिवाइडेड इनटू classes. First is amphibia, reptilia, aves and mammalia. Now let's talk about amphibia. Amphi means dual and bios means life. Its name indicate that. Okay, amphibia can live in aquatic as well as terrestrial habitats. जैसे कि हमने पढ़ा कि टेट्रापोडास जो होते हैं, जो भी इसके अंडर में आते हैं, उनके पास पेयर ऑफ लिम्स प्रेजेंट होते हैं. तो वैसे ही एम्फीबियंस में भी ऑफ लिम्स प्रेजेंट हैं. ओके, बट जितने एम्फीबियंस हैं सब में नहीं, मोस्ट ऑफ देम. ओके, नाउ देयर बॉडी इज डिविजिबल इनटू हेड एंड ट्रंक. टॉल में बी प्रेजेंट इन देम, टेल में बी प्रेजेंट इन देम. एम्फीबियंस की जो स्किन होती है वो मॉइस्ट होती है, मतलब इनमें स्केल्स नहीं प्रेजेंट होती हैं. जो आइज़ उनकी होती हैं उनमें आईलिड्स नहीं प्रेजेंट है, जैसे कि फिशेस में आईलिड्स नहीं प्रेजेंट होती हैं, तो इनमें भी आईलिड्स नहीं प्रेजेंट है. Now their ear consist of internal and middle ear. Okay, तो टिम्पैनम एक आउटर मेम्ब्रेन है जो कि मिडिल ईयर को कवर कर रही है. इंटरनल और मिडिल ईयर है, 2 ईयर है, मतलब ये 2 पार्ट्स हैं ईयर के, जिसमें से टिम्पैनम सिर्फ मिडिल ईयर को कवर कर रही है, जो कि एक टिम्पैनम एक आउटर लेयर है. नाउ मिडिल ईयर हैज़ अ सिंगल ईयर ऑसिकल, जिसको हम कोल्यूमेला ऑरिस कहते हैं. ओके,
Now, alimentary canal, urinary and reproductive tracts open into a common chamber जिसको हम क्लोएका कहते हैं, which opens into the exterior, okay, बाहर की तरफ ओपन होती है. Now, another thing is respiration इनमें गिल्स के थ्रू होती है, लंग्स के थ्रू होती है एंड थ्रू स्किन्स ऑल्सो, क्योंकि मॉइस्ट स्किन होती है तो स्किन के थ्रू भी ये कर सकते हैं. जैसे कि फ़िशेज़ में सिर्फ गिल्स के थ्रू हो रही थी, लेकिन इनमें लंग्स भी है और स्किन के थ्रू भी रेस्पायर कर सकते हैं. हार्ट जो है इनमें 3 चैम्बर्ड हार्ट होता है. जैसे कि पहले हमने पढ़ा कि 2 चैम्बर्ड था, यहाँ पे 3 चैम्बर्ड है, मीन्स 2 ऑरिकल एंड 1 वेंट्रिकल. ओके, दीज आर कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स. ठीक है, जैसे कि हमने उसमें ऑस्ट्रिक थाइज में पढ़ा कि वो कोल्ड और वार्म दोनों होते हैं, बट दे आर कोल्ड ब्लडेड. सेक्सेस आर सेपरेट इन देम. फर्टिलाइजेशन इज़ एक्सटर्नल. ये ओवीपेरस होते हैं और डेवलपमेंट इनमें इनडायरेक्ट होती है, मतलब कि लार्वल स्टेज होती है. नाउ देयर आर सम एग्जांपल्स ऑफ एम्फीबियंस. फर्स्ट इज़ बुफो. बुफो को हम टोड भी कहते हैं. सेकंड इज़ राना विच इज़ अ फ्रॉग. ओके, हाइला ट्री फ्रॉग. अनदर वन इज़ सैलेमांड्रा विच इज़ सैलेमेंडर, उसको सैलेमेंडर भी कह सकते हैं. एक थायोफिस विच इज़ लिम्बलेस एम्फीबिया. एक थायोफिस को हम लिम्बलेस एम्फीबिया कहते हैं. ओके, नाउ आपने ये देखा होगा कि एम्फीबियंस में हमने उन एनिमल्स के बारे में पढ़ा जो कि वाटर में भी रह सकते हैं, जो कि एक्वेटिक भी होते हैं, टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, दोनों एनवायरनमेंट में एक साथ प्रेजेंट हो सकते हैं. तो एम्फीबियंस में ये चीज़ नोटिस कीजिएगा कि अभी हम जितने भी पढ़ने वाले हैं टेट्रापोडा के मेंबर्स के बारे में, वो सब डिवाइडेड हैं. उनमें वही टाइप के पर्टिकुलर एनिमल्स आते हैं जो कि किसी एक एनवायरनमेंट में प्रेजेंट हो. ओके, जैसे कि अभी हमने एम्फीबियंस के बारे में पढ़ा. कुछ सिमिलैरिटीज़ उनमें होती है जो कि विजिबल होती है, जो कि हम देख के पहचान सकते हैं, जैसे कि फ्रॉग के बारे में हमने पढ़ा. और कुछ ऐसे कुछ लिज़ार्ड्स भी इनमें आते हैं, तो कुछ सिमिलैरिटीज़ इनमें होती हैं. ओके, तो याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा. अनदर क्लास इज़ रेप्टिलिया. अब इनमें तो आप समझ सकते हैं नेम से कि क्या होने वाला है. नाउ चलिए अब देखते क्या होगा. तो रेप्टम का मतलब होता है टू क्रीप, क्रॉल, मतलब वो एनिमल्स जो कि क्रॉल करते हैं, रेंगते हैं. ठीक है, तो वो इस क्लास के अंडर में आता है. ज़रूरी नहीं सारे रेंगते हों, लेकिन मोस्ट मेजॉरिटी ऑफ देम ऐसे ये फीचर इनमें होता है. देयर नेम इंडिकेट्स creeping and crawling mode of which is the mode of locomotion as we know, and they are mostly terrestrial animals. Their body is covered by dry. जैसे कि हमने लिजर्ड को देख लीजिए, उनकी बॉडी जो होती है बहुत ही ड्राई होती है, कॉर्निफाइड स्किन होती है. ओके, एपिडर्मल स्केल्स और स्कट्स प्रेजेंट होती हैं. ओके, तो ऐसी इस टाइप की बॉडी इनकी होती है. तो जितने भी मेंबर्स हैं इस क्लास के, दे डू नॉट हैव एक्सटर्नल ईयर ओपनिंग्स. लिजार्ड में आपने नहीं देखा होगा कि लिजार्ड हो गए या क्रोकोडाइल्स हो गई, स्नेक्स हो गए, आपने इन सब में नहीं देखा होगा ईयर्स कभी भी. ओके, नाउ टिम्पैनम आपने देखा कि मिडिल ईयर को कवर करने वाली आउटर मेम्ब्रेन को बोला गया है. तो इनमें टिम्पैनम रिप्रेजेंट करता है ईयर. वो पर्टिकुलर आउटर लेयर एज अ ईयर यहाँ पे अपना रोल परफॉर्म कर रहा है. लिम्स व्हेन प्रेजेंट आर 2 पेयर्स. अगर प्रेजेंट हैं लिम्स तो 2 पेयर्स में प्रेजेंट होंगे. यहाँ पे भी हार्ट 3 चैम्बर्ड होती हैं, 3 चैम्बर्ड, बट 4 चैम्बर्ड जो होती हैं वो क्रोकोडाइल्स में प्रेजेंट होती हैं, विच इज़ एक्सेप्शन इन देम. पॉइकिलोथर्म, ये टर्म हमने पहले सुना है. जो कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं उनको हम पॉइकिलोथर्म कहते हैं. तो रेप्टाइल्स भी कोल्ड ब्लडेड होते हैं, मतलब पॉइकिलोथर्म्स होते हैं. स्नेक्स और लिजर्ड जो होते हैं शेड देयर स्केल्स एज स्किन कास्ट. मतलब आपने देखा होगा कि स्किन छोड़ते हैं वो अपनी, कुछ टाइम हो जाता है, उनकी डेड डेड पीरियड आ जाता है. तो जब एक टाइम वो स्पेंड कर लेते हैं उनकी बॉडी में, तो उनकी बॉडी एक तरह से कहते हैं ना कवर उतार देती है. तो वो स्किन कास्ट हटा देती है, स्केल हटा देती है. और इनके सेक्सेस जो होते हैं वो सेपरेट होते हैं, इंडिविजुअल फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं. फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है और ओवीपेरस होते हैं. दे ले एग्स. आप एक लिजर्ड का एग्जांपल ले सकते हैं, क्रोकोडाइल का एग्जांपल ले सकते हैं. और जो एक्सेप्शन है वो रिमेंबर रखिएगा, जिस एक्सेप्शन में क्रोकोडाइल आता है जिसके 4 चैम्बर्ड हार्ट होते हैं. ओके, रेप्टाइल्स के अंडर ही. और जितने भी इसके अलावा रेप्टाइल्स हैं वो 3 चैम्बर्ड हार्ट होते हैं.
और डेवलपमेंट इनमें डायरेक्ट होता है, लार्वल स्टेज नहीं होती है। नाउ सम एग्जांपल्स ऑफ रेप्टिलिया। फर्स्ट इज़ कीलोन, कीलोन को हम टर्टल भी कहते हैं। सेकेंड इज़ टेस्ट्यूडो, टेस्ट्यूडो को हम टॉर्टॉइस भी कहते हैं। कैमिलियन, जिसको हम ट्री लिजार्ड कहते हैं। कैलोट्स, जिसको हम गार्डन लिजार्ड कहते हैं। क्रोकोडाइलस, क्रोकोडाइल कहते हैं। एलिगेटर, एलिगेटर कहते हैं। ओके। हेमीडैक्टाइलस, जिसको हम वॉल लिजार्ड कहते हैं, जो कि सबके घरों में प्रेजेंट होती है। पॉइजनस स्नेक्स, जिसको हम नाजा कहते हैं, नाजा को हम कोबरा भी कह सकते हैं। बैंगरस, बैंगरस को हम क्रेट भी कहते हैं, और विस्पेरा वाइपर भी कहते हैं। ओके, सॉरी, वाइपेरा, वाइपेरा को हम वाइपर भी कहते हैं। नाउ द अनदर क्लास इज़ एवीज। अब इसमें बर्ड्स आती हैं, जैसे कि आप ये नेम इंडिकेट कर रहा है एवीज, तो इसमें बर्ड्स आती हैं। नाउ देयर कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स आर दे इन देम feathers and most of them can fly except flightless birds. फ्लाइटलेस बर्ड्स से मतलब है जो कि वो बर्ड्स, ऐसी भी कुछ ऐसी बर्ड्स होती हैं जो कि फ्लाई नहीं कर सकती, बट दे आर बर्ड्स। ओके, वो भी एवीज के अंडर में आती हैं। तो कोई एक ऐसा नेम बताइए जो कि फ्लाई नहीं कर सकती। तो एग्जांपल इज़ ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच एक बर्ड है जो कि फ्लाई नहीं कर सकती है, लेकिन जो एक कह सकते कैरेक्टरिस्टिक फीचर है इस पर्टिकुलर क्लास का, वो यही है कि जिनमें फ़ेदर्स प्रेजेंट हो, फ़ेदर्स तो इसमें भी प्रेजेंट है, और ज़्यादातर वो फ्लाई करती हूँ, मतलब ज़्यादातर बर्ड्स जो है वो फ्लाई करती हूँ। ठीक है, और दे पजेस बीक, इनमें बीक भी होती है। ठीक है, दी 4 limbs आर मॉडिफाइड इनटू विंग्स। इनके जो 4 limbs होते हैं, जैसे कि हम लोग के हाथ होते हैं, उनके 4 limbs होते हैं, वो क्या हैं, वो मॉडिफाइड होते हैं, मतलब विंग्स में वो मॉडिफाई हो जाते हैं। The hind limbs generally have scales and are modified for walking, swimming and clasping the tree branches. Okay, skin इनकी भी dry होती है without any glands except the oil gland at the base of the tail. जो इनकी बेस होती है टेल की, वहाँ पे इनका एक ऑयल ग्लैंड प्रेजेंट होता है, अदरवाइज इनमें कोई भी ग्लैंड नहीं प्रेजेंट होता है। ओके, और इनकी स्किन तो ड्राई होती ही है। एंडोस्केलेटन जो होता है वो फुल्ली ऑसिफाइड होता है, मतलब बोनी होता है। इनके मतलब जो क्या कहते हैं, 4 limbs होते हैं, उनमें भी कह सकते हैं बोन्स प्रेजेंट होती हैं। ओके, तो इसलिए एंडोस्केलेटन इसका फुल्ली ऑसिफाइड होता है। लंग बोन और जो लॉन्ग बोन और आर हॉलो विद एयर कैविटीज़। ठीक है, एक तरह से कह सकते हैं कि अंदर से बोन खाली होती है ताकि हवा का सर्कुलेशन जो है एयर का वो अंदर बाहर होता रहे। ओके, फॉर ताकि वो लंबी ऊंचाई तक जा सके, उड़ने के लिए हेल्प करता है। दैट्स वाई दे हैव दिस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर, जिसको हमने एयर कैविटी बोला, और उसको हम एयर कैविटी को हम न्यूमैटिक भी बोल सकते हैं। ओके, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट जो होता है बर्ड्स का हैज़ एडिशनल चैम्बर। ठीक है, द क्रॉप एंड गिजार्ड्स। ओके, अब ये इस क्लास में, जैसे कि हमने उसमें रेप्टिलिया में एक ऐसा एक्सेप्शन देखा था जो कि क्रोकोडाइल था, जिसके पास 4 चैम्बर्ड हार्ट थे। लेकिन इस पर्टिकुलर क्लास में जितनी भी एवीज़ हैं, जितने भी मेंबर्स हैं इस पर्टिकुलर क्लास के, वो सब 4 चैम्बर्ड हार्ट पजेस करते हैं। दे आर वार्म ब्लडेड। देखिए, जिनको हम कोल्ड ब्लडेड कहते हैं वो पोइकिलोथर्म्स होते हैं, और जो वार्म ब्लडेड होते हैं वो होमोइयोथर्मस होते हैं, होमोइयोथर्मस। ओके, तो ये नेम लर्न रखिएगा क्योंकि ये पूछा जाता है। होमोइयोथर्मस एनिमल्स होते हैं, कौन, एवीज। ओके, नाउ सेकेंड थिंग इज़ दे आर एबल टू मेंटेन अ कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर। क्योंकि ये वार्म ब्लडेड हैं तो ये बॉडी टेम्परेचर को कॉन्स्टेंटली मेंटेन करके रख सकते हैं। ओके, नाउ रेस्पिरेशन जो करते हैं ये लंग्स के थ्रू करते हैं। एयर सैक्स कनेक्टेड टू लंग्स सप्लीमेंट रेस्पिरेशन। सेक्सेस इनमें क्या होता है कि सेपरेट होते हैं। ओके, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होती है, ये भी ओवीपेरस होते हैं। दे ले एग्स। डेवलपमेंट जो होती है डायरेक्ट होती है विदाउट एनी लार्वल, मतलब लार्वल स्टेज अब चली गई फिशेस में ही। उसके बाद देयर आर सम एग्जाम्पल ऑफ एवीज। फर्स्ट इज़ कॉर्वस, जिसको हम क्रो कहते हैं। सेकेंड इज़ कोलम्बा, कोलम्बा को हम पीजन कहते हैं। थर्ड इज़ सिटैक्युला, जिसको हम पैरेट कहते हैं। फोर्थ इज़ स्ट्रूथियो, स्ट्रूथियो को हम ऑस्ट्रिच कहते हैं, जो कि फ्लाइटलेस बर्ड है। ठीक है, उसके बाद पैवो, पैवो को हम पीकॉक कहते हैं। एंड अनदर वन इज़
एप्टेनोडाइट्स जिसको हम पेंगुइन कहते हैं, न्यूफ्रॉन वल्चर। ओके, नाउ अनदर क्लास इज़ मैमेलिया विच इज़ द लास्ट वन। इसके बारे में मोस्ट ऑफ द पीपल जानते हैं, मतलब ये सबसे ईजीएस्ट वन है, और कुछ ऐसे कॉमन फीचर्स हैं जो कि विजिबल हैं और जिनके बारे में हम जानते हैं। नाउ लेट्स टॉक अबाउट इट। ये कई वैरायटीज़ ऑफ हैबिटेट्स में मिलते हैं, पहली चीज़ तो ये है। दूसरी मतलब सच एज पोलर आइस कैप्स में भी मिलते हैं, डेजर्ट्स में भी मिलते हैं, माउंटेन्स, फॉरेस्ट, ग्रास लैंड्स एंड डार्क केव्स ऑल्सो। एंड कुछ ऐसे भी मैमल्स होते हैं विच आर अडेप्टेड टू फ्लाई और लिव इन वाटर, मतलब वाटर में भी रह सकते हैं एज वेल एज़ वो फ्लाई भी कर सकते हैं। मतलब एवीज़ में हमने पढ़ा कि बर्ड्स होती हैं जो कि फ्लाई कर सके, प्लस फेदर भी होते हैं उनके, तो ये कैरेक्टर्स के बेसिस पे ये क्लास बनी। लेकिन कुछ ऐसे मैमल्स भी होते हैं जिनमें ये कैरेक्टर्स पाए जाते हैं, क्योंकि देखिए ये एवीज़ के बाद आ रहे हैं तो ये वेल डेवलप्ड होंगे ना, तो कुछ इनमें आगे के जितने भी अभी तक हम क्लासेस पढ़ के आ रहे हैं उनके भी फीचर्स इनमें प्रेजेंट होंगे। सो दैट्स वाई दे आर मॉडिफाइड। ओके, जो सबसे यूनिक मैमेलियन होता है, मतलब मैमल का कैरेक्टरिस्टिक होता है, इज़ द प्रेजेंस ऑफ मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड। इनमें मैमरी ग्लैंड प्रेजेंट होता है। ओके, तो जो कि एक यूनिक कैरेक्टर होता है इसका, जो कि बताता है कि ये मैमल है। दो जितने भी मैमल्स हैं उनमें से जो भी जिनके अंदर भी मैमरी ग्लैंड है वो मैमल्स कहलाएंगे। ओके, बाय विच यंग वंस आर नरिश्ड। जैसे कि हम जानते हैं कि इन मैमरी ग्लैंड के थ्रू यंग वंस को नरिश किया जाता है, उनको फीड करवाया जाता है। दे हैव 2 पेयर्स ऑफ लिम्स, ये तो हम जानते हैं, 2 पेयर्स लिम्स होते हैं, अडेप्टेड फॉर वॉकिंग, रनिंग, क्लाइंबिंग, ब्यूरोज और स्विमिंग और फ्लाइंग। ओके, नाउ जो स्किन होती है मैमल्स की बहुत ही यूनिक होती है इन पोजेसिंग हेयर। ये भी एक अनदर कैरेक्टरिस्टिक है कि जो मैमल्स होते हैं उनकी बॉडी में हेयर्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो अभी तक हमने देखा था कि ईयर के लिए जो स्ट्रक्चर हम देख रहे थे वो था टिम्पैनम रेप्टिलिया में एज अ ईयर अपने आप को रोल परफॉर्म कर रहा है एज अ ईयर, जो जबकि वो एक आउटर मेम्ब्रेन है। लेकिन यहाँ पे एक अब जैसे जैसे मैमेलिया में हम आए, यहाँ पे एक ईयर पिन्ना, मतलब फुल डेवलप्ड ईयर आ गए, एक्सटर्नल ईयर जिसको हम पिन्ना कहते हैं वो प्रेजेंट है। ओके, नाउ डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ आर प्रेजेंट इन दी जॉ। अब टीथ भी प्रेजेंट है क्योंकि देखिए जिसके अंडर में हम मैमल को पढ़ रहे हैं वो तो इसीलिए मतलब उसको कैरेक्टराइज किया गया है कि इन सब के अंदर जॉज हैं। ओके, अब वो भी अलग अलग टाइप के प्रेजेंट हैं। अब मैमल्स में वेल मॉडिफाइड जॉज आ गए हैं। ठीक है, वो भी अलग अलग टाइप के टीथ प्रेजेंट होते हैं एक पर्टिकुलर जॉ में। ठीक है, हार्ट जो होता है वो 4 चैम्बर्ड होता है। ये होम्योथर्मस होते हैं, मतलब वार्म ब्लडेड होते हैं, और ये मेंटेन कर सकते हैं बॉडी टेम्परेचर को, कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। And they do respiration by lungs and sexes are separated in them. fertilization internal होती है, इसमें हम लोग भी आते हैं, तो मतलब ह्यूमन बींग्स। एंड दे आर वीवीपेरस मतलब अपने अंदर वॉर्म में ये क्या करते हैं, अपने जो भी कहते हैं बेबी को अपने वॉर्म में पालते हैं, तो दैट्स वाई दे आर वीवीपेरस विद few exceptions and development is indirect। मतलब कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं, ज़रूरी नहीं जितने भी मैमल्स हैं सब वीवीपेरस हो, कुछ ऐसे एक्सेप्शंस भी होते हैं। ठीक है, और डेवलपमेंट जो होती है इनकी डायरेक्ट होती है। नाउ सम एग्जांपल्स ऑफ मैमल, फर्स्ट इज़, अब हम देखते हैं कि ओवीपेरस, जो ओवीपेरस मैमल्स हैं उनका नेम देखते हैं। ऑर्निथोरिंकस जिसको हम प्लैटिपस भी बोल सकते हैं, और सेकंड इज़ वीवीपेरस, जो कि वीवीपेरस मैमल्स हैं उनका नेम मैक्रोपस को हम कंगारू कहते हैं। ओके, टेरोपस, मतलब एक एक्सेप्शन ओवीपेरस का था जो कि हमने बताया कि ऑर्निथोरिंकस। ठीक है, एक ही ऐसा था, उसके बाद सारे जितने भी हम पढ़ने जा रहे हैं वो वीवीपेरस हैं। ओके, नाउ अनदर इज़ कैमलस जिसको हम कैमल कहते हैं, रैटस रैट, कैनिस डॉग, फेलिस कैट, एलेफिस एलिफेंट, जिसके नेम से आप समझ सकते थोड़ा बहुत। तो उसके बाद इक्वस हॉर्स, डेल्फिनस जिसको कॉमन डॉल्फिन कहते हैं। ओके, तो ये सारे एग्जाम्पल हैं। नाउ कुछ ऐसे साइलेंट डिस्टिंग्विश फीचर्स हैं जितने भी फाइलाज हैं
अंडर एनिमल किंगडम के अंदर आए हैं उनका कंपैरिजन किया गया है एक पर्टिकुलर टेबल में, ओके। तो विच इज़ ईजी टू अंडरस्टैंड इट। तो आप ये एक पर्टिकुलर मतलब जो कैरेक्टर्स आप इजीली हमने सबसे पहले पढ़े थे जो कि बहुत नॉर्मल है, जो कि सब में पाए भी जाते हैं, नहीं भी पाए जाते, तो उनका कंपैरिजन किया था, तो ये टेबल में दिया गया, ओके। नाउ द चैप्टर इज़ ओवर। नाउ थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो, एंड इफ़ यू वांट समथिंग मोर तो आप कमेंट कर सकते हैं बिलो। सो बिफोर गोइंग आई वांट टू रिक्वेस्ट यू, प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू।